जो लूप का जो लेवल है ना वो हम समय तो लाउड कर जाओ 1 2 3 तो फ्रेंड्स हो जाइए तैयार क्योंकि लंदन में साउंड चेक चालू हो गया है। तो फिर लंदन से न्यू फिक्स वीडियो जो निकल कर आया सामने, तो परफॉर्मेंस वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस की पाबंदी पर आजुर्ता ताहिर और सैली कमलेकर मोहम्मद दानिश का लंदन से साउंड चेक वीडियो जो निकल कर आया सामने, जो आप स्क्रीन पर देखे थे पाबंदी पर आयोजन और तो दोनों साथ ही साथ ढोलक बजाते हुए नजर आ रहे हैं। तो गाइस की पाबंदी पर आयोजता कहानियों से हर छोटी से छोटी भी बड़ी भी न्यू अपडेट इस चैनल पर। तो कितने सैटरडे वीडियो देखने के लिए तो प्लीज अपना राय नीचे कमेंट में बताना भूलिएगा। तो लगे कि पाबंदी पर आयोजता कहानी से छोटी बड़ी भी न्यू अपडेट इस चैनल पर। तो फिलहाल के लिए नहीं मिलते, धन्यवाद। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग, फॉर रेट सब्सक्राइब नाउ, थैंक यू।